निकाल लो खिलौना। हाँ क्या हुआ? खिलौना चाहिए? खिलौना के लिए रो रहा था? ये लो तुम्हारे लिए खिलौना। तुमको भी खिलौना चाहिए? ये लो तुम्हारे लिए ट्रेन। अच्छा ये लो तुम्हारे लिए कार। तुमको ट्रेन मिला है? आज तुमको क्या मिला है? ला ट्रेन, इसको चला देते हैं। ये देखो ट्रेन जा रही है। किसको टक्कर मारेगी? गाड़ी को टक्कर मार। ओह नो! क्या है कृतिका तुम्हारे पास? और क्या है? मिट्टू है। ये देखो कृतिका के पास हाथी है, तोता है।
पास कौन सा ट्रेन है? मेट्रो ट्रेन है, सुपर ट्रेन। इधर लेकर हम चलाते हैं, इधर लेकर आओ तो। देखो अब कृतिका का ट्रेन सुपर। हाँ उन्हें, हाँ चलो, बहुत नहीं है ये, बोल रही है बहुत है। चलो ये ट्रेन को चलाते हैं। ये देखो कृतिका का ट्रेन चलने लगा। ओह नो, ये नो, यो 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 यो। एलिफेंट कहाँ है? हाँ हाथी कहाँ है? दिखाओ तो, लेकर आओ तो, हाथी कहाँ है? ये देखो प्रियंका हाथी राजा। ये क्या है कृतिका? कैसा हाथी है? ये देखो ये रेड कलर का प्यारा हाथी है। कृतिका तुम कौन सा गाना गाती हो? हाथी राजा कहाँ चले? क्या कहता है? देखो कृतिका हाथी लेकर चली गई है। आ जाओ। हेलीकॉप्टर कहाँ है? हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर कहाँ है? हेलीकॉप्टर, हाँ हेलीकॉप्टर कहाँ है? ये देखो कृतिका के पास हेलीकॉप्टर। ये उड़ता है? नहीं उड़ता, उड़ा रहा है। चलो कृतिका के, वो रैबिट है। हाँ जिराफ कहाँ है? जिराफ कहाँ है? वो है जिराफ, वो हाँ वो है जिराफ। हाँ ये देखो कृतिका के पास कितना बड़ा जिराफ है। चलाओ तो कृतिका, जिराफ को चलाओ तो। ये देखो कृतिका के पास इतना सारा खिलौना है, एक एक करके फेंक रही है। देखो उसके पास ये ओह नो, ये तो तोड़ दी। अब क्या होगा? हैं? चलाओ तो। देखो कृतिका हेलीकॉप्टर चला रही है। नहीं हमसे नहीं चलेगा। अब क्या चलाओगी? अब क्या चलाओगी? कार चलाएगी। चलो देखते हैं कितना स्पीड में कार चला पाती है।